ये जो स्वान आप देख रहे हो ना वीडियो में, ये हमारे साथ रात को 3 बजे से गया था नीचे से और ऊपर तक गया, और फिर हमारे साथ ही ऊपर से नीचे तक जा रहा है, हमें रास्ता दिखाने के लिए या हमारी सुरक्षा करने के लिए, जो भी आप सबको सही लगे। बहुत अच्छा लग रहा है। ये है उस्मान। मत कर भाई।